रूस के हमलों का असर अब समंदर और पंछियों तक पहुंच गया है। ओडेसा के बंदरगाह पर हुए रूसी हमलों के कारण सूरजमुखी तेल के टैंक फट गए। इससे समुद्र तट पर हजारों लीटर तेल का रिसाव हुआ। किनारे पर पीले झाग और चिकनाई की एक मोटी परत दिखी। इस चिकनाई की चपेट में आने से सैकड़ों बेजुबान समुद्री पक्षियों की तड़प तड़प कर मौत हो गई। डॉक्टरों के मुताबिक पंखों पर तेल की भारी परत जमने के कारण पक्षी उड़ नहीं पाए और ठंड से दम तोड़ दिया। किनारे पर सफाई का काम जारी है, लेकिन इस नुकसान की भरपाई करना मुश्किल है। जंग ने बेजुबान परिंदों, समुद्री जीवन और पर्यावरण के सामने बड़ा संकट खड़ा कर दिया है।